सो गाइस वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो आप देख ही सकते हो, आप लोग सोच रहे होंगे फैमिली में क्या काम करता हूँ क्या नहीं करता हूँ। तो चलो आज फैमिली में दिखाता हूँ आप लोग को क्या करता हूँ मैं। ये है मेरा दुकान, यही सब मैं काम करता हूँ। यहाँ पर सब कुछ रिपेयरिंग होता है, पंखा वगैरह सब कुछ देख ही सकते हो, यही सब मैं बनाता हूँ। तो फैमिली गाइस, इसमें जो कोयल में जो दिक्कत था वो मैं निकाल चुका हूँ। तो आप लोग इसी वीडियो में बने रहें, आप लोग को फिर दिखाते हैं इस पंखा का हवा किस तरह दे रहा है। तो आप लोग जरूर से जरूर कमेंट में बताइए। तो सो गाइस, फाइनली जो मैं कोयल में जो दिक्कत था वो फाइनली सब कुछ मैं रेडी कर दिया हूँ, यहाँ तक कि पंखा में फिटिंग कर दिया हूँ। तो चलो आप लोग बने रहें, दिखाते हैं हवा किस तरह है, आप लोग जरूर से जरूर बताएं। तो सो गाइस, मेरा ब्लॉग किस तरह लगा आप लोग जरूर से जरूर बताएं कमेंट में। तो आज का ब्लॉग मेरा इतना ही रहता है। लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।